हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है लक्की जहांगीर और मैं एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल जीके विद लक्की में और तिरुपति एंटरप्राइजेज में, जहां पर आज एलडीसी के नए टेस्ट स्टार्ट हो गए हैं। जो लाइव टेस्ट मैं आप लोगों के सामने करवा रहा हूं कि एलडीसी वालों की कितनी स्पीड आ रही है और उनके कितने नंबर आ रहे हैं। चलते हैं अंदर, सभी अपनी अपनी पोजीशन ले लेना। रेडी सभी, स्टार्ट। शाबाश, इससे स्पीड को बरकरार रखिए। बहुत बढ़िया, चलने दो। शाबाश, बहुत बढ़िया, चलने दो, बहुत ही बढ़िया।
स्लो हो रहा है, स्पीड कम नहीं होनी चाहिए। अब आगे वही रहने वाला है जो अब के टाइम में थोड़ी खींचेगा। बुझाइए, अपनी अपनी निकाल लीजिए, ध्यान रखना किसकी क्या कर रही है। 52 की स्पीड, 92.2 एक्यूरेसी, कितनी है 52। शाबाश, पूरे में से पूरे नंबर आपके। आपके पैराग्राफ छूट गए तभी ये लाइन हो गई है, क्योंकि जब स्क्रॉल किया था ना इसकी वजह से हुआ है, और स्टार्टिंग के अंदर ही हो गई है। 48.6 और 91.6 की एक्यूरेसी है। ध्यान रखना, आप लोग ये याद रखोगे फर्स्ट किसकी आई है। 39.7 और 86.4, 39.7, 86.4 की एक्यूरेसी। 38.7 और 82.6 की एक्यूरेसी। 50.8, 88.3 की एक्यूरेसी है, बहुत बढ़िया। विदाउट बैक स्पेस किया था क्या आपने? इसमें टैप खराब है तो उससे काफ़ी वर्ड खराब हो गया। टैप नहीं देना आपको, टैप दिया ही नहीं था, इसमें दे रहा था तो पैराग्राफ आगे किसका हुआ था ना, तो नहीं टैप नहीं देना है। उनकी कितनी है? 43.4 और 89.9। ओके, 42.1, 89.4। लाइन मिस हो गई क्या? 44.9 और 73, बाकी तो 60.8 चल रही थी, लाइन की वजह से हो गया। नेक्स्ट टाइम ध्यान रखना। 54.4 और 90.1 की एक्यूरेसी। लाइन मिस हो गई क्योंकि मेरे को पता था बहुत लोगों की होगी है। ग्रोथ तो 46.5 चल रही है, वैसे 25.9 हुई है। देखो ये लाइन छूट रही है, मिस हो रही है, इनको आपको ही फेस करना है, तभी ये प्रैक्टिस चलेगी ना महीने भर तक हमारी। ये लाइन वाइन छूटना ये सब बंद हो जाएगी। 36.9 और 82, वो है लाइन वाइन मिस। नीचे नहीं हुई, दिखाओ नीचे निकालो, एक्यूरेसी के कारण हुआ है। 38.6, 83.4, 52.3 और 86.4 की एक्यूरेसी है। फर्स्ट पे कौन आया? फर्स्ट पे आपके क्या नाम है? 54 की नाम क्या है आपका? रंगलाल नाम है, और 54 की स्पीड है ना। सेकंड नंबर पे जितेंद्र, सेकंड पे है 52.3, क्या नाम है आपका? पंकज। और थर्ड पे जितेंद्र, क्या नाम? कितनी आई है? फिक्स 52 की आई, 92 की एक्यूरेसी। एक बार रंगलाल के लिए जोरदार तालियां बजा दो। आप लोगों को भी नेक्स्ट टाइम इसी लेवल पे आना है, या तो रंगलाल को जो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ आए वो ही पीछे छोड़ सकते हैं।